इस वक्त मैं सिका पोल्ट्री फार्म जो तैयार हो रहा है उस पर मौजूद हूँ। तो रॉड शॉट अब खड़े हो गए हैं। ये बेसिकली जो आप ये वाला देख रहे हैं, ये थोड़ा नीचे रॉड खड़ा किया गया है, ये वाला थोड़ा ऊंचा खड़ा किया गया है। उसकी वजह ये है कि ये वाला 10 फुट पे है, ये वाला 9 फुट पे है, ताकि एक जो ऊपर जब बारिश हुआ करेगी, जो ऊपर हम लोग शीट्स लगाएंगे, उसका पानी का एक फ्लो बना रहेगा, वो सीधा ज़मीन की तरफ जाएगा। तो आप देख रहे हैं काम वीआईपी चल रहा है सही। आप लोग इस फॉलो दबा के करें ताकि आप लोग भी पोल्ट्री फार्मिंग सीख जाएं, और दबा के आप लोग भी करें ताकि आप लोग भी पैसा कमाएं।